आज हम रावी जो बांध है पाकिस्तान के बिल्कुल नजदीक वो जो चौकी देख रहे हैं वो पाकिस्तान की है यहाँ हमारे साथी मंदीप नथवान ने हरियाणा कैथल से अपना एक वफद टीम एक भेजी है यहाँ के देखने के लिए कि कितना यह नुकसान हुआ है और इसकी लोगों को किस किस चीज़ की ज़रूरत है और उनको भेजने के लिए वो हमारे साथ संपर्क किया था ये जरा वो सही ठिकाने पर वो जो इनकी राहत है वो पहुंच जाए ये हम इस इनका धन्यवाद करते हैं बहुत बड़ा वफद है जो हरियाणा से देखने के लिए पहले आया है फिर ये मदद के लिए अपना यहाँ अपना कोई राशन गुजे जो भी चीज़ें ले आना चाहो जिसकी भी ज़रूरत हो ये पूछने आए हम दो मिनट के लिए ये भी साथी का नाम मंदीप ही है इनसे बात करते हैं ऐसा जय किसान साथियों देखो पंजाब में बाढ़ से बहुत बुरे हालात हैं हम तो यही कहना चाहेंगे हरियाणा से जितने ज़्यादा उसके उतने ज़्यादा इन साथियों की मदद करें क्योंकि फसलें तो बर्बाद हो चुकी हैं इनको आगे की फसलों के लिए जो तो चीज़ की जरूरत है वो पहुँचाएँ और जितनी राह सामग्री आप हरियाणा से भेज सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इन लोगों के पास पहुँचाएँ हाँ एक बेनती ये भी है जो कोई भी साथी आता है यहाँ की जथेबंदी के कोई ना कोई हमारे पूरा भारत का संयुक्त किसान मोर्चा बना है किसी ना किसी से संपर्क करके के लिए ये, ये जरूर आप बेनती करो सभी साथियों से ये करते हैं कि जो भी हमारे किसान संगठन है वो सभी अपने संगठनों के साथ संपर्क बना करके सही जगह पे सही समय पर जो राशन है वो पहुँच के इनके लिए अपने किसान यूनियन के साथियों के साथ संपर्क करें यहाँ डॉक्टर शाम सिंह जनाला जो जुहरी किसान सभा के अध्यक्ष हैं है संयुक्त किसान मोर्चा है उन्होंने ये फैसला किया कि ये जितने भी दरिया पंजाब के हैं इनका नहरीकरण किया जाए ये हर साल ही बाढ़ आते हैं तेईस में बाढ़ आया पहले बाढ़ आए इनको रोकने के लिए एक ही पर्याप्त पक्का तरीका है इसका नहरीकरण किया जाए ये देखो आ जो देखते हो ये कच्ची तो सी है ਹਮ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕੋ ਰੈਟਸ ਚੂਹੇ ਵਗੈਰਾ ਨਿਕਲ ਜੇ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੋੜ ਪੜ ਜਾਵੇ ਸੋ ਇਹ ਪੱਕੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ 164 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਮੀ ਬਣ ਜਾ ਤੇ ਇਹ ਲੋਕੋ ਕੋ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗੀ ਲੋਕ ਚੰਗੀ ਖੇਤੀ ਕਰਨਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਗਾਂਹ ਤੱਕ ਜਾਈਏ ਡੇਢ 2 ਲੱਖ ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਈ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜੋ ਈ ਕਿਹਾ ਗੰਨਾ ਵਾ ਗੁਰਵਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਸੇ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ ਡੰਗਰਾਂ ਦੇ ਚਾਰੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਤਰਪਾਲਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਮਸ਼ਰਦਾਨੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੇਜੋ ਜਿਹੜਾ ਚਾਰਾ ਵਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਡੰਗਰਾਂ ਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਚ ਝੋਕਰ ਭੇਜੋ ਉਹਦੇ ਚ ਫੀਡ ਭੇਜੋ ਠੀਕ ਹੈ यानी ये नहीं का भी दूसरा कोई चाहे ये जो पक्का चारा है, उनको भेजो मेरा ख्याल है भी भेज भी रहे लोग आप भेजो